हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल TSSB SSC गवर्नमेंट जॉब में। दोस्तों, आज मैं आपको एक नोटिस दिखा रहा हूं जो कि है रिजेक्शन नोटिस, जो कि दास ग्रेड 4 पोस्ट कोड 2/17 था, जिसकी वैकेंसी आई थी आपकी 2021 में। ठीक है, ये जो नोटिस है ये जितेंद्र राठी के नाम पे है, जो कि टाइपिंग में फ़ेल हुए थे। इनको जो टाइपिंग दी गई थी उसमें इनकी एक्यूरेसी थी 95% सॉरी। और जो इन्होंने मिस्टेक की थी वो ये मिस्टेक की थी कि अगर वो पूरी लाइन ही स्किप कर गए थे एक। ठीक है, और काफ़ी ज़्यादा बच्चों का कमेंट आ रहा था कि अगर टाइपिंग करते हुए कोई लाइन स्किप हो जाए तो उसकी क्या पेनल्टी लगती है, तो हम बाहर हो सकते हैं या नहीं। ठीक है, तो यहाँ पे जो आगे की बात बताई गई है वो ये है कि इन्होंने जो टाइपिंग में अपनी एक पूरी लाइन मिस कर दी थी, जिससे इनके स्ट्रोक टाइप 1978 बने थे। ठीक है, और जो इनकी नेट स्पीड आई थी वो 34.16 थी। ठीक है, अब जो 34.16 है और 35 की स्पीड चाहिए, तो इसीलिए ये टाइपिंग में बाहर हो गए। ठीक है, इनके मार्क्स भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे थे, 157.09। ठीक है, ये जो नोटिस है ये दास ग्रेड 4 की ही वैकेंसी का है, जो अभी फ़िलहाल में रनिंग में है, जिसकी टाइपिंग होनी है। और लगता है आप सबको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, और टाइपिंग के हिसाब से आपको अपनी स्पीड पे थोड़ा अच्छे से काम करना चाहिए, और टाइपिंग थोड़ा आराम से भी करोगे कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपकी स्पीड ठीक है तो टाइपिंग भी आराम से करोगे, कोई दिक्कत नहीं है। पर गलती नहीं करनी है, क्योंकि एक छोटी सी गलती आपको सिलेक्शन से बहुत पीछे ले जाएगी। ठीक है, और काफ़ी बच्चों का कमेंट ये भी आ रहा था कि सर जेल वार्डन का फ़िज़िकल कब है। तो जेल वार्डन के फ़िज़िकल के लिए बारे में बताने की ये बात है कि फ़िज़िकल आपका सितंबर से होना जो तय है वो स्टार्ट हो जाएगा। नोटिस वगैरह आ जाएंगे, थोड़ा सा आपको टाइम दिया जाएगा उसके बाद में। तो ये मान के चलिए कि आपका सितंबर और अक्टूबर में आपका फ़िज़िकल हो जाएगा। ठीक है, और 802/30 की जो टाइपिंग है वो भी आपकी होने की पूरी संभावना है, जून जुलाई में ही संभावना। क्या, क्योंकि स्टेनो का आपने देख ही लिया होगा, नोटिस आया है। और जब स्टेनो का नोटिस आ चुका है तो जाहिर सी बात है कि LDC दास ग्रेड 4 इन सब का भी नोटिस जल्दी ही आप को देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, तो बस ये वीडियो मैंने इसलिए बनाई थी ताकि आपको पता चले कि आपकी एक छोटी सी गलती अगर आप मिस कर देते हैं तो फिर आपको सिलेक्शन लेने में काफ़ी दिक्कत हो सकती है। ठीक है, अच्छा चलो अब चलते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो